अब सोशल मीडिया का ज़माना किसी को इजतम में खिताब करने की ज़रूरत नहीं किसी को अपनी डिग्री दीन के इल्म की अपनी शहादा अपनी डिग्रीज अपनी एबिलिटी कहाँ कुछ पढ़ा हुआ है किस उस्ताद से पढ़ा है कितने साल दीन को पढ़ने में लगाए हैं कितनी अरबी पढ़ी है सरफोनाप पढ़ी है कवायद ववालत पढ़े हैं कितनी कुतुब पढ़ी हैं कितने इसे लिया है कितनी समझ पैदा हो गई है उसमें सही और गलत की तमीज़ की किसी को कोई पूछने बताने की जरूरत नहीं घर में बैठ के आप सोशल मीडिया अपना कंप्यूटर ऑन करें जो रतब या गलत कहना चाहते हैं अपलोड करें और वायरल हो जाती है लम्हे में करोड़ों लोगों लाखों लोगों तक अब वो वक्त आ गया खैर और शर की तमीज नहीं रही और नई नस्लें बच्चे किताबों से दूर हो गए वो सब कुछ सही भी और गलत भी सोशल मीडिया से लेना चाह बस वो सेल फोन को खोलता है तो जिस दिन खोले उसको सौ पचास तकरीरें क्लिप्स टिकटॉक सब छोटे छोटे रील्स मिल जाती अब नौजवान नस्ल को समझ ही नहीं कि क्या दुरुस्त है क्या गलत है उसको मिल जाता है और फिर जो चीज जितनी गैर संजीदा कही जाए गैर संजीदा कही जाए जितनी बेहूदा बात कर दी जाए जितनी नाशाइ बात कर दी जाए उतनी वायरल ज्यादा होती है वो ज्यादा सुनी जाती है देखी जाती है और इससे बढ़कर जो बात फितना परवरी की कर दी जाए और फसाद अंगेजी की कर दी जाए वो उससे ज़्यादा वायरल होती है आप बड़े लोगों को गालियाँ दे दें शर और फसाद फैला दें बहुत बड़ा झूठ बोल दें पूरी हकीकत का इनकार कर दें वो उतनी ज़्यादा लोग एंटरटेनमेंट के तौर पे भी देखते हैं खबरियत के तौर पे भी देखते हैं बच्चे और क्या नई चीज़ आई है न्यूज़ के तौर पे भी देखते हैं अल अलगरज हर शर और बातिल की बात आसानी से आपकी आंखों और आपके कानों तक पहुंच रही इम्तियाज मिट गया है और नौजवान नस्ल चूंकि अपने पास तो नॉलेज ही नहीं है उनको वो तो अच्छी चीज़ें भी वहीं से लेते हैं रिसर्च आर्टिकल भी कंप्यूटर से देखना पड़ते हैं सही चीज़ें भी वहीं से लेते हैं स्टडी भी वहीं से करते हैं उनका तो कनेक्शन है सोशल मीडिया के साथ इस टेक्नोलॉजी के साथ तो उसमें जितनी अला बला लगवियात और बातिलात आती चली जाए वो भी कबूल करते चले जाते हैं अब इस वजह से अकायद भी खराब हो रहे हैं तस्वुरात भी खराब हो रहे हैं नजरियात भी खराब हो रहे हैं ऊपर आप लोगों के लिए खास बात कहना चाहता हूँ और नौजवान नस्ल बच्चों पर जुल्म ये कि पढ़ने जाते हैं तो बाहर से होके आते हैं तो उनका दीन खराब होता है जब पढ़ने जाते हैं कोर्सेज में सिलेबस में और वगैरह वगैरह वो दीन खराब होता है घर आके अपने माँ बाप के साथ टाइम गुजारते हैं तो उनका अखलाक ख़राब होता है माँ बाप ने गाली गलोच करनी है घर में बैठ कर माँ बाप ने झूठ बोलना है बच्चों ने चौबीस घंटे माँ बाप के मुँह से हिम्मत चुगली सुननी है फलाँ पर तनकीद फ़लाँ की बुराई फलाँ का नक्स चौबीस घंटे कले में हराम सुनना है तो बाहर दीन ख़राब होता है घर में अखलाक़ ख़राब होता है और सोशल मीडिया उठाएं तो तबाही होती है� सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें